Good morning, dear friends. Today, once again, we will start with the topic semiconductors. In this topic, now we will go ahead for PN junction diode. It's just regular PN junction, only we will consider it as a PN junction diode. So, for exam, you are not expected to do anything different for PN junction diode. That you have to keep in mind, just whatever the characteristics you studied for regular your PN junction as forward bias and reverse bias, the same information collectively we have to do for PN junction. But it will be just like experimental demonstration, like that we will put forward, because this same is there your there for your practicals. So both of the criteria we match. तो आज की लेक्चर में थोड़ा सा उसका भी ओवरव्यू आपको करके दिखाएंगे. सेटअप अपने स्कूल में है, मैं कभी भी आपको दिखाऊंगा ऐसा कुछ नहीं है. आगे के सेशंस में तो जो जब हम प्रैक्टिकल करेंगे तब अपना वो हो जाएगा. तो वो पूरा उसके हिसाब से आपको मैं पढ़ा रहा हूँ. दैट विल बी बेनिफिशियल फॉर योर थियरी एज वेल एज योर प्रैक्टिकल्स ऑल्सो. One more thing, the same will be applied for your solving of problems regarding to the semiconductors. So before starting my lecture, let me check the link and the sound. Hello. Wait for a while. Hello. Fine. That's working fine. Okay. On another platform, let me check it. I am also now updated. On every platform, it should run nicely. So mobile also, I am checking whether it is looking nice. Correct? Yeah. Hello. Yes, it is there. Okay. There is no problem. So now we can move further. So beta, PN junction diode. So now we will start with PN junction diode. What is the meaning of diode? Then diode is a device which will have the two regions. One is of majority charge carriers, which are holes. That's why it will be called as P region. Whereas other will be called as the region of majority charge carrier as electrons. So that will be N region. So if we will take a P-type semiconductor and N-type semiconductor, and if we'll arrange them properly, if we'll connect them, then it will form a P-N junction that you are doing. And the diode, which is formed by doing the what we can call it as, by taking both P and N together, that will be called as the PN junction diode. So first of all, you have to keep in mind this. So it is an electronic device which is mainly used for the switching purpose. Just like I told you last lecture also, for the switching purpose, अपना device का switching जो करते हैं. स्विच ऑन स्विच ऑफ स्विच ऑन स्विच ऑफ, ये जो है ये स्विचिंग पर्पस के लिए अपना ये पीएन जंक्शन डायोड यूज करते हैं ना. सो वी विल गो फर्दर टू अंडरस्टैंड व्हाट इज द पीएन जंक्शन डायोड सिंबल. फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल लर्न सिंबल. दिस इज द सिंबल फॉर पीएन जंक्शन डायोड. दिस इज पी, this is N. And how it looks like, that I have told you yesterday. Some small cylindrical piece is there and two wires are connected. Black color, it is there. In our lab, it is there. But today, I just forgot to bring that. In one lecture, I will show you that. Okay. Or when your practical will be there, at that time, I will show you how it looks like. Okay. So, as the PN junction diode is considered,
Now we will see PN junction diode forward and reverse bias. So PN junction diode biasing. PN junction diode bias. So I will draw two diagrams. First diagram I will draw for forward bias. So this is nothing but the forward biased PN junction. So I will write over here P, I will write over here N. If you want, you may just sketch it like that. Then I will connect 1 mA. Then I will connect some voltmeter. Before that, what I will do is that I will do it like that. So I will put some resistance in between. And now I will connect positive to P and negative to N. So that will be my diagram. Now, the voltage divider arrangement, what it is called as voltage divider arrangement. So, ये क्या होता है? ये मैंने आपको current electricity में भी बताया है. क्या होता है? When you want to get some specific voltage from the source, but source is fixed, na? Source is not having that characteristic. Suppose आपको एक dry battery दिया, and I told you to get some specific 0.5 volt from that battery, but that battery, that dry cell, is giving you 1.5 volt. Now you will be in problem. Sir, I have told to take 0.5 volt from that. But it is already giving 1.5. उसके कम कैसे करने का तो resistance जोड़ने का, उसके across एक resistance जोड़ने का, और ऐसा resistance जोड़ने का उसको बोलते हैं rheostat. Rheostat मैं आपको दिखाऊंगा. उसका कैसे होता है? जब for example आपका कौन सा भी tape recorder वगैरह, कौन सा भी उनका volume का button होता है, नहीं तो speaker वगैरह आप use करते हो ना, उसको volume का button होता है, उसको pot resistance बोलते हैं, उसको rheostat बोल सकते हैं. इलेक्ट्रॉनिक रिवर्सेट, वो इलेक्ट्रॉनिक होता है. यहाँ पे मैकेनिकल यूज करते हैं हमारे एक्सपेरिमेंट के. वो पॉट एडजस्ट किया तो उसका रेजिस्टेंस बढ़ता है, नहीं तो घटता है. अगर रेजिस्टेंस बढ़ गया तो वोल्टेज कम हो जाएगा, रेजिस्टेंस घट गया वोल्टेज बढ़ जाएगा, और मैक्सिमम वोल्टेज जितना बैटरी दे देगी उतना रहे. सो दिस इज वोल्टेज डिवाइडर एलिमेंट. आपकी थियोरेटिकल एग्जाम के लिए ये आपने नहीं भी दिखाया तो चलता है, लेकिन मैं पहले क्या बताया आपको, प्रैक्टिकल्स और थ्योरी इसको जोड़ के हम आ रहे हैं. इसके लिए आपको प्रैक्टिकल्स में भी कोई दिक्कत ना आए, अलग सा डायग्राम ना बनाना पड़े, इसलिए यही डायग्राम इस साल में आप दो टाइम यूज करो, एक तो अपनी थ्योरी के लिए, सेम फॉर प्रैक्टिकल, क्योंकि प्रैक्टिकल ऐसा कुछ डिफरेंट नहीं है, वहां पे थोड़ा प्रैक्टिकल अप्रोच करते हैं और थ्योरी में कैसा थ्योरेटिकल अप्रोच करते हैं. तो यही डायग्राम आपने अगर थ्योरी में लिखा है तो भी कुछ गलत बात नहीं है, उल्टा आपको देखने का नजरिया बदल जाए. एग्जामिनर देखें, अरे हाँ इस बच्चे ने जो प्रैक्टिकल में सीखा है उसको ये अप्लाई कर. अगर आप प्रैक्टिकल में सीखी हुई चीजें यहाँ पे अप्लाई करके दिखा रहे हो, इट मींस दैट यू आर गेटिंग माय पॉइंट. सो दैट इज द थिंग. सो दिस इज कॉल्ड एज द पीएन जंक्शन फॉरवर्ड बायस. सो व्हाट वी कैन वी हैव टू डू, यहाँ पे प्लस डालो, यहाँ पे माइनस डालो. ओके, और एक यहाँ पे ये करंट जा रहा है, तो ये करंट जाने के लिए मेरे को दिखाना पड़ेगा. तो करंट ऐसे जाएगा, यहाँ से ऐसे जाएगा, ये एरो खाली दिखाने के लिए. हाँ, ये रियोस्टेट का सिंबल है, तो ये आपने दिखाया भी नहीं, ये दिखाया नहीं तो चले. करंट यहाँ से जा रहा है, ऐसे जाएगा और यहाँ पे करंट आएगा. जो करंट जा रहा है वो यहाँ से दिखेगा, वो हो जाएगा फॉरवर्ड करंट. और वोल्टेज अक्रॉस डायोड भी देखना पड़ेगा, तो वोल्टेज अक्रॉस डायोड देखने के लिए हम यहाँ पे वोल्ट मीटर दिखाएंगे, वी जो होगा खाली डायोड को, डायोड के अक्रॉस. सो वी विल मेजर वोल्टेज अक्रॉस डायोड. सो दिस इज पी एन जंक्शन डायोड forward bias. This is forward bias.
Now, on the other hand, we will go for understanding what is the p-n junction diode in reverse bias. So now I will draw the diagram. No need to change the polarity here. Just what you do, you change the polarity of the battery. और यहाँ पे milliampere लिखना है, यहाँ पे लिखने का microampere, यही change कर, बाकी कुछ change नहीं कर, ये सब वैसे ही रखो, diagram भी आपका common मिल जाएगा, आपको भी कुछ दिक्कत नहीं है, in one diagram only you will be able to recall both, तो यहाँ पे करो negative, यहाँ पे करो positive. तो यहाँ पे नेगेटिव, यहाँ पे पॉजिटिव. नाउ पी टू नेगेटिव, एन टू पॉजिटिव. और यहाँ पे वोल्ट मीटर डालो, ये मेजर करेगा आपका वोल्टेज. टारगेटिंग में पॉइंट. तो ये बन गया आपका डायग्राम पीएन जंक्शन डायोड रिवर्स बायस. तो यहाँ पे लिख देते हैं पीएन जंक्शन डायोड रिवर्स बायस. तो what is the difference between your regular p-n junction as a forward bias and reverse bias? There is no difference. There is not at all, not a single minute difference between that p-n junction and this. यहाँ पे हम actual में diode को उधर लगा रहे हैं. तो अभी क्या होता है? तो कुछ चीजें मैं इस side को, right side को आपको फिर से लिख के याद करवाता हूँ. वो क्या चीजें? पहले P रीजन के लिए क्या है? होल्स मेजॉरिटी, है ना? ओके. इलेक्ट्रॉन्स माइनॉरिटी. पी रीजन के लिए क्या है? होल्स जो है वो है मेजॉरिटी. मेजॉरिटी क्या? चार्ज कैरियर. सब लिखते रहा हूं, बोलते जा रहा हूं, यू कैन गेट इट, यू कैन अंडरस्टैंड. ओके. So P are the holes, N are the electrons are the minority for P region. 1 minute, I do have a let me check whether the stream is going on correctly. नहीं तो मेरा पूरा ये पूरा हफ्ते पूरा क्या बोलते हैं अवर का नहीं हो रहा. मैं अभी ये कोरोना की वजह से अपनी परछाई पे भी ऊपर विश्वास नहीं करता. सब चेक करके देता हूँ, एक दो बार चेक कर, क्योंकि ये मेहनत है, ये अदरवाइज इट विल गो अन इन वेन. ये पी रीजन. अभी एन रीजन के लिए क्या है? मेरे को मालूम है कल आपने जम के पढ़ा ही है, लेकिन मेरा रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि 10 बार आपको बताओ. मेरे को मालूम है कितना भी आप पढ़ लो, लेकिन टीचर जब एक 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 आध चीज आपको 10 बार बताएगा तो वो चीज आपके डायरेक्टली दिमाग में जाएगी. ये मेरे को मालूम. आप उसको पॉजिटिव ले लो, नहीं निगेटिव ले लो, मराठी सर क्या है ये, चार चार बार एक ही चीज बदल बोलने दो, पागल बोलोगे मेरे को, ठीक है, दुनिया पागल बोले, लेकिन मेरे को मालूम है ये जो मैं कर रहा हूँ दैट इज फॉर यूर बेटरमेंट. तो ये मैं बताते ही जाऊँ. एन रीजन, एन में क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन आर मेजॉरिटी एंड होल्स आर माइनॉरिटी कैरियर्स. तो ये पक्का आपको ध्यान में रखना है. पी मानो होल्स, एन मानो इलेक्ट्रॉन्स. ओके. और एक बात है. ओके. फॉरवर्ड के लिए आई आपको लेना है मिली एम्पियर में, और रिवर्स में लेना है आई माइक्रो एम्पियर में. ये तीन चीज आपने अगर ध्यान में रखा देन आई डोंट थिंक यू विल हैव एनी प्रॉब्लम in understanding the functioning of p-n junction diode. तो अभी जाते हैं forward bias में actually क्या होता है. थोड़ा क्या होता है, मैंने आपको पहले ही बताया कि p region में, मैं आपको graph से ही बता देता हूँ जो graph मैंने कल draw किया था. तो फिर से हम draw करते हैं graph, graph of I versus E. I को क्या बोलने का बताया है? I को बोलने का forward current और V को बोलने का forward voltage. इसको मैं इधर दोहरा नहीं रहा हूँ, या मैंने डायरेक्टली बता दिया है. आपको अगर लिखना है तो उधर लिखो, मैं यहाँ पे लिख दिया. ओके. क्योंकि इतना सारा चीजें बोर्ड पे लिखा तो मैस हो जाता है, समझने में कुछ नहीं आता. तो यहाँ पे लिखता हूँ आई, लेकिन लिखने का इम्पोर्टेंट क्या है? मिली एम्पियर. और वी यहाँ पे लिखने का वोल्ट, और यहाँ पे एस आर ओ दिखाने का, यहाँ पे एस आर ओ. तो क्या होता है,
initially P is having holes as the majority charge, and N is having electrons as the majority charge. So when you connect P to positive, N to negative, as told you yesterday, holes are get repelled by the positive terminal, and the electrons also get repelled by the negative terminal. That's why the width of the junction goes on decreasing. Once the width goes on decreasing, one stage comes, junction breaks, and then enormous current flows through the junction. P to positive and to negative. Positive will repel the holes at the P side towards the junction, and negative will repel electrons. So they will also go towards the junction. So holes and electrons, they both majority charge carriers, they will go near and near to each other. So at one time, at one stage, for the sufficient voltage is applied here. ये वोल्टेज बढ़ाते जाएंगे ना थोड़ा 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 इसलिए भी हो सकेंगे तो पहले वोल्टेज कम लिखा का था बाद में थोड़ा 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 बढ़ाते गए और ऐसे दिखा दिया इस पॉइंट को क्या हो गया एकदम जंक्शन ब्रेक डाउन हो गया और करंट इनॉर्मसली पड़ गया तो इसको बोलते हैं हम नी पॉइंट इसको क्या बोलते हैं नी पॉइंट नी मालूम है आपको नी नी ये जो होता है इसको नी बोलते हैं ये नी कैसे दिखता है अभी दिखा नहीं सकता सब चीज करके नहीं दिखा सकता ना लेकिन देख लो थोड़ा सा मैं नी ऊपर करके दिखाऊँ ये कैसे दिखा आपको फोल्ड होता है ना वहां पे एकदम ट्रांजिशन दिखता है ये सब सोचो मेरा पैर है सब सोचो ऐसा उल्टा देखो तो यहाँ पे मेरा नी पोर्शन आएगा ना नीचे पैर में तो वहां कैसे दिखता है हाँ तो वहां पे बैठ गया मैं तो एकदम से झुका हुआ है उधर इसलिए उसको नी पोर्शन बोलते हैं और इसको बोलते नी वोल्टेज तो ये नी पॉइंट बोलते हैं के एन डबल ई पी ओ आई एन टी और इसको बोलते हैं इस वोल्टेज को बोलते हैं नी वोल्टेज इसका वैल्यूज वगैरह मैं आपको बाद में दे दूंगा अभी ज्यादा उसमें फिकर करने का टेंशन करने का जरूरत नहीं तो ये हो गया ये दो बात और एग्जाम में आपको क्या लिखना है यही जो मैंने आपको अभी बताया है 10-15 मिनट वही आपको पॉइंट में लिखना है पहले डायग्राम निकालने का यही जो बताया P contains holes as the majority charge carrier and N contains electrons as the majority charge carrier. So when we connect P to positive, N to negative, the diode is said to be in forward bias. And if we connect P to negative and N to positive, diode is said to be in reverse bias. So forward bias ka definition kiya humne definition matlab forward bias kya hota hai wo dikha uske baad main uska diagram dekh karke dikhaunga diagram ke baad uska explanation karke ek graph उसके बाद इफ यू वांट देन यू कैन ड्रॉ फॉर रिवर्स कैरेक्टरिस्टिक तो रिवर्स कैरेक्टरिस्टिक में चेंज क्या है तो अपना ग्राफ चेंज होता है ग्राफ बनता है आपका ऐसा ये मैंने आपको कल भी बताया है तो आपका ग्राफ बनेगा सेम जो कल मैंने करके दिखाया वही ग्राफ तो यहाँ पे लिखो आई और यहाँ सॉरी यहाँ पे क्या आएगा आपका बी आएगा आई नहीं आएगा सॉरी वेरी सॉरी हो जाता है कभी कभी यहाँ पे आएगा आपका वी वोल्ट और यहां पे आएगा आपका आई माइक्रो एम्पियर नाउ व्हाट विल हैपन इज दैट ये पहले आपने वोल्टेज बढ़ा दिया तो मैंने कल एक्सप्लेन किया तो पहले जंक्शन का विड्थ पूरा बढ़ जाएगा लेकिन करंट उतना नहीं जाएगा मतलब इसलिए दे विल गेट अट्रैक्टेड टुवर्ड्स सो मतलब holes at the P side will get attracted towards negative and electrons at the N side will get attracted toward positive terminal. That's why the width of the depletion region will go on increasing. क्या हो जाएगा? Width of the depletion region will go on increasing. ऐसा करने से क्या हो जाएगा? आपका अगर depletion region increase हुआ, इसका मतलब no current will flow or very small current will flow through the diode. ना के बराबर इसलिए इसको एकदम फ्लैट रखें लेकिन बाद में क्या होता है एज यू इंक्रीज द नेगेटिव एंड द पॉजिटिव मतलब एज यू इंक्रीज द रिवर्स वोल्टेज सफिशिएंट इनफ एज वी इंक्रीज द रिवर्स वोल्टेज सफिशिएंट इनफ व्हाट हैपेंस नाउ द मेजॉरिटी कैरियर्स आर ऑलरेडी अवे बट नाउ इट इज द रोल ऑफ माइनॉरिटी कैरियर्स
वहां पे पी रीजन में होते हैं इलेक्ट्रॉन्स और एन रीजन में होते हैं होल्स एज अ माइनॉरिटी कैरियर्स. नाउ माइनॉरिटी कैरियर्स स्टार्ट्स लीडिंग द प्रोसेस ऑफ करंट. सो माइनॉरिटी कैरियर्स क्या होते हैं, पी के यहाँ इलेक्ट्रॉन होते हैं, एन के यहाँ होल होते. अभी इलेक्ट्रॉन को ये निगेटिव रिपेल करेगा, होल को ये पॉजिटिव रिपेल करेगा. तो जैसे यहाँ पे मेजोरिटी चार्ज कैरियर यहां से रिपेल होके जंक्शन की तरफ भाग गए, वैसे ही यहाँ पे माइनॉरिटी चार्ज कैरियर विल रन टुवर्ड्स द जंक्शन एंड दे विल ब्रेक डाउन द जंक्शन एंड दैट इज कॉल्ड एज द रिवर्स ब्रेक डाउन. व्हाट इट इज कॉल्ड एज रिवर्स ब्रेक डाउन. सो दैट करंट विल बी ड्यू टू माइनॉरिटी. अभी जो माइनॉरिटी है उनका संख्या भी कम रहेगा बेटा, इसीलिए जो करंट मिलता है यहाँ पे अगर मैंने मिली एम्पियर लिखा है ना तो करंट मिलता नहीं है. दैट इज इम्पॉसिबल बिकॉज इट इज ड्यू टू माइनॉरिटी, इसीलिए उसको माइनॉरिटी बोलते हैं. तो वो करंट कम रहता है उसके, इसलिए उसको मेजर करते समय हम माइक्रो एम्पियर में करते. तो इनिशियली एज वी इंक्रीज द वोल्टेज द करंट ड्यू टू माइनॉरिटी कैरियर्स डजंट इंक्रीज, बट एट अ स्पेसिफिक पॉइंट that current increases enormously and that is called as reverse breakdown or junction breakdowns, or whatever is the voltage regarding to that it is called as reverse breakdown voltage. ये voltage को क्या बोलते हैं बेटा, reverse breakdown voltage. जैसे इसको new voltage बोला वैसे इसको बोलते हैं रिवर्स ब्रेकडाउन वोल्टेज. सो दैट वाज ऑल अबाउट पीएन जंक्शन डायोड फॉरवर्ड एंड रिवर्स. आई होप यू हैव एंजॉयड दैट, यू हैव अंडरस्टूड दैट. इफ यू आर हैविंग एनी डाउट एनी क्वेरी यू विल फील फ्री टू आस्क मी पर्सनली डायरेक्टली ऑन और माय व्हाट्सएप और थ्रू द गूगल मीट. सो आई विल गो फर्दर फॉर नेक्स्ट पॉइंट दैट इज your application of PN junction diode. So now we will try to use this concept to apply it for our day-to-day life. तो ये कैसे apply करते हैं? तो इसको apply करने के लिए आपके पास हर एक के पास मोबाइल का चार्जर होगा, है ना बेटा? ठीक है. तो अभी इसका थोड़ा सा हम study करते हैं. वो क्या है? तो एक device होता है, उस डिवाइस को हम बोलते हैं रेक्टिफायर. क्या बोलते हैं? रेक्टिफायर. रेक्टिफाई, टू रेक्टिफाई मींस टू इलिमिनेट और टू इलिमिनेट, और रेक्टिफायर का मतलब थोड़ा सा सुधार लेना उसमें, है ना? इलिमिनेट करने से अच्छा है सुधार लेना. तो क्या सुधार होता है वो देखते हैं अभी हम. तो रेक्टिफायर का मतलब है आपका नॉर्मल है जो करंट या वोल्टेज घर में भी यूज करते हैं, ये होता है अपना 230 वोल्ट एंड 50 हर्ट्ज एसी. ये सबको मालूम है कि मैंने कितनी दफा बोला है, एसी टॉपिक में भी बोला है, सब सब टॉपिक में जब जब ये आता है कंसेप्ट तब मैंने बताया आपको. तो वो होता है 230 वोल्ट एंड 50 हर्ट्ज एसी सप्लाई. लेकिन आपका अगर मोबाइल चार्जर है, कुछ भी है, अभी लैपटॉप भी यूज कर रहा हूँ, लैपटॉप चार्ज कर रहा हूँ, लैपटॉप मोबाइल्स आपका टेलीविजन सेट है ना, ये सब एसी पे नहीं चलते. तो एसी पे क्या चलता है? एसी पे चलता है डायरेक्टली आपका पंखा चलता है, ट्यूबलाइट चलता है ना, ये सब चीजें एसी पे चलती है. लेकिन आपका ये भी चलता है रेफ्रिजरेटर में, थोड़ा सा होता है उसमें स्टेबिलाईजर वगैरह. तो ये चीजें सब डायरेक्टली एसी पे चलती है. कंप्यूटर एसी पे चलता है क्या? नहीं, कंप्यूटर चलता है डीसी पे, पावर सप्लाई रखते हैं उसको, लैपटॉप चलता है डीसी पे, मोबाइल चार्जर चला, वो मोबाइल चार्जर जो होता है वो भी मोबाइल को चार्ज करने के लिए डीसी लगता है, क्योंकि मोबाइल को बैटरी होता है, आईपैड जो कुछ है सब आपका वो डीसी. तो ये जो प्रोसेस है, अभी देखो ये जो टॉपिक है ये आपके डे टू डे लाइफ में आने वाला है. आप सब लोग मोबाइल चार्जर यूज करते हो, तो उसके अंदर क्या है? तो उसके अंदर का एक कॉम्पोनेंट आज हम सीखने जा रहे हैं. इट मीन्स दैट वी आर टुडे लर्निंग व्हाट एवर वी आर यूजिंग. सो आई एम प्राउड, आई एम हियर टीचिंग यू समथिंग
दैट यू आर यूजिंग. तो आप आज से बोल सकते हो अरे ये को मालूम है, मैंने देख सर ने पढ़ा है मेरे को, मैं भी देखूंगा वो कैसा होता है ऐसा कैसा. इसको बोलते हैं रेक्टिफायर. तो अभी हम देखेंगे पीएन जंक्शन डायोड एज अ रेक्टिफायर. उसके दो टाइप होते हैं, हाफ वेव रेक्टिफायर और फुल वेव रेक्टिफायर. ओके, सो फर्स्ट वी विल राइट डाउन व्हाट इज मीन बाय रेक्टिफिकेशन और रेक्टिफायर. व्हाट इज मीन बाय रेक्टिफायर. सो व्हाट इज मीन बाय रेक्टिफायर दैट वी विल गो ऑन स्टडी. सो अ डिवाइस which converts AC to DC is called a rectifier. तो rectifier अपना क्या करता है, rectifier AC को लेता है DC में convert करता है. Okay? So household appliances, household voltage source. What is the voltage? So, voltage AC, ये कितना होता है? 230 volt AC. और frequency कितना होता है? 50 hertz frequency. तो मतलब दिखाने के लिए ये दिखा सकते हैं ऐसा. एक sine wave की term में आप दिखा सकते. ये जो एम्पलीट्यूड है आपको मालूम है, ये पीक वैल्यू है ना. तो ये पीक वैल्यू होता है, ये जो वी नॉट बोलते हैं, ये होता है आपका 230 वोल्ट. एक्चुअली डायरेक्टली नहीं होता है, मतलब 230 प्लस और माइनस. ओके, इसमें वो फ्लक्चुएट होता है. एवरेज वैल्यू आरएमएस वैल्यू ऑफकोर्स अलग आएगा उसका, आपको भी सीखने की जरूरत नहीं, आपने ऐसे ही पढ़ा है. दैट्स ऑल फाइन. ये कितने एक सेकंड में कितने बार जाता है, 1 सेकंड में ये 50 times oscillates. It oscillates 50 times. इसको ऐसा उल्टा करो. लैंग्वेज का भी ठीक से होना चाहिए. ओके, इसमें अगर मैंने फिर से इसको निकाला तो नहीं तो यहां पे ही देखा कि नहीं, फिर से दिखा दो आप करके देखो. ये हो गया तो यहां पे ये पूरा वेव बन गया. ओके, अगर मैंने इसको पूरा लिया आपको मालूम है तो इसको बोलेंगे फुल वेव. ये क्या बन गया, फुल वेव. अगर मैंने इफ आई विल टेक हाफ ऑफ दैट, हाफ ऑफ दैट, इसको क्या बोलेंगे, इसको ऑफ कोर्स बोलेंगे हम हाफ वेव. ओके, और कुछ चीजें आपको पढ़ना पड़ेगा, क्या चीजें है वो. अगर मैंने ऐसे लिया तो ये इसको बोलते हैं हाफ साइकिल. क्या बोलते हैं, हाफ साइकिल. तो इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं पॉजिटिव हाफ साइकिल और इसको बोलते हैं नेगेटिव हाफ साइकिल. क्या क्या बोलने का, इसको बोलने का पॉजिटिव हाफ साइकिल, दिस विल बिकम एज योर नेगेटिव हाफ साइकिल. ये चीजें आपको ध्यान में रखना है. रेक्टिफायर का मतलब क्या बताया मैंने आपको, रेक्टिफायर मतलब एक डिवाइस व्हिच कन्वर्ट्स एसी टू डीसी इज कॉल्ड एज अ रेक्टिफायर. वोल्टेज, अपना वोल्टेज कितना होता है, 230 वोल्ट एसी, 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी. सो दिस विल बी प्लस 230 वोल्ट, दिस विल बी माइनस 230 वोल्ट. सो आवर वोल्टेज विल फ्लक्चुएट. वोल्टेज ऑन करंट, वोल्टेज विल फ्लक्चुएट बिटवीन प्लस 230 वोल्ट एंड माइनस 230. उसमें वेव में ये फुल वेव है, मतलब टोटल वेव, ये बन गया हाफ वेव. हाफ वेव मतलब आधा. ये ऊपर वाला बोलते हैं पॉजिटिव हाफ साइकिल, नीचे वाला बोलते हैं निगेटिव हाफ साइकिल. क्यों, यहाँ पे ये पॉजिटिव दे देगा वोल्टेज, यहाँ पे निगेटिव वोल्टेज देगा इसका पिक वैल्यू. इसको बोलते हैं पॉजिटिव हाफ साइकिल और इसको बोलते हैं निगेटिव हाफ साइकिल. इसमें होते हैं दो होते हैं, एक होता है हाफ वेव रेक्टिफिकेशन
क्या होता है, हाफ वेव रेक्टिफिकेशन। मतलब क्या है, तो अगर ये मैंने आपको वेव दिया, इफ आई विल गिव यू दिस वेव, वेट फॉर अ व्हाइल, लेट मी क्लियर इट, देयर इज सम बिग प्रॉब्लम विथ माय बोर्ड, जाता ही नहीं, एक मिनट, कुछ तो प्रॉब्लम गड़बड़ है, जाता ही नहीं, कितना ही हटा है जाता ही नहीं, होता है मैं इधर ही रहूंगा। तो ये जो है, सपोज ये मेरा वेव है, तो मैंने एक वेव निकाला, ओके। तो रेक्टिफायर, हाफ वेव रेक्टिफिकेशन का मतलब क्या है, अगर मैंने इसको दिखाया तो इसमें से ओनली a specific half cycle it will convert, it will give out the output, मतलब ये दिया ये नहीं दे देगा, ये flat रहेगा, बाद में ये दिया ये flat रहेगा, ये दिया ये flat रहेगा, इसको बोलते हैं half wave rectification। और full wave rectification का मतलब क्या है वो भी बताता हूँ, इसको तो ऐसे ही दे देगा लेकिन इसको भी उल्टा करके ऐसे करके दे देगा। तो ये अभी second को जाते हैं हम, फुल वेव रेक्टिफिकेशन। तो बेटा फुल वेव रेक्टिफिकेशन में क्या होता है वो देखते हैं अभी। फुल वेव रेक्टिफिकेशन में यही सेम, सपोज ये मेरा वेव है, तो यहां पे जो साइकिल बनाया है मैंने, इसको छोटा छोटा बनाता हूं, तो ये क्या करेगा, हर एक सब साइकिल को एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में वो कन्वर्ट करेगा। मतलब क्या करेगा देखो, तो ये तो पॉजिटिव हाफ साइकिल है, वैसे ही कन्वर्ट करेगा, ये उल्टा है नीचे, तो उसको उल्टा करके ऐसा कन्वर्ट करेगा और ऐसा ऐसा पूरा करेगा। अभी दिखाने के लिए मैंने आपको इनको नजदीक नजदीक बनाया नहीं, लेकिन इसका ये कितना है, फ्रीक्वेंसी इज 50 हर्ट्ज, मतलब 50 टाइम्स इट विल ऑसिलेट इन अ सेकंड। तो अगर ये ऑसिलेट होता है ऐसा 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 करके, तो नियरली मेयरली व्हाट आई विल गेट, आई विल मेयरली गेट a structure like this. Are you getting my point? DC कैसे दिखाते हैं? DC दिखाने के लिए flat होता है. तो ये थोड़ा सा ऐसा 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 करके, तो lastly I will get DC. और इसमें थोड़ा सा ऐसा ऐसा हो जाएगा. तो ये इसमें थोड़ा सा AC component बचेगा, लेकिन यहाँ पे तो AC component बचने का तो नाम ही मत ले, है ना? So these two we will now study. So first we will study PN junction diode as half wave rectifier. So फटाफट अभी इसका सब, ये इलेक्ट्रॉनिक्स है सब, तो इसमें डायग्राम तो बनता है, बहुत अच्छे अच्छे डायग्राम निकालने के लिए यूज करते हैं हम, और उसका स्टडी करते हैं। So first of all we will study PN junction diode as half wave rectifier, and then we will study PN junction diode as full wave rectifier. So I will suggest you to note down each and everything, concentrate well towards the lecture, इधर उधर मत देखो, अपना कॉन्सेंट्रेशन फिजिक्स पे ही लगाओ, दूसरी चीज पे मत लगाओ, आपको लगेगा इधर उधर करने के लिए लेकिन मत करो, बहुत सारी चीजें वो आपको डिस्ट्रैक्ट करती है, मेरे को भी मालूम है, मैं भी उस फेज में गया हूँ, सब मालूम है। लेक्चर देखने बैठे थोड़ा लगता है एक मूवी देखते है, बाद में लेक्चर देखते है, तो मन को बोलने का, माई डियर मन, डोंट सी द मूवी, if you want to see the movie, see the physics movie, see chemistry movie, see maths movie, baki movie mat dekho, abhi movie dekha to life mein baad mein movie dekhne ka mauka nahi, maine aise hi pehle movie bahut dekha tha, abhi dekho मेरे को मिल रहा है मौका मूवी देखने का, नहीं मिलता है, दिन भर पढ़ाते रहता हूँ, मतलब जो बोल रहा हूँ मतलब मिलता है चांस, मैंने इतना मूवी नहीं देखा है, हमारे टाइम इतना यूट्यूब वगैरह कुछ नहीं था, मूवी देखना है तो थिएटर में जाके देखना पड़ता, नहीं तो टीवी पे जो दिखे, लेकिन टीवी हमारे यहाँ 9-10 बज गए तो बंद, टीवी बंद, और मैं MSC वगैरह में गया तो हमारे पास वो केबल वगैरह आ गया,
तब तक डीडी नेशनल, रविवार रंगोली, चित्रहार, सैटरडे नाइट वन मूवी, लेकिन वो भी पिताजी बंद कर, अभी 11 बज गया, हम भी चुप, क्या बोलेंगे। पहले ऐसा नहीं था, अभी बहुत अच्छी बात है, आप सब आपका सब सुनते हैं पेरेंट्स को वगैरह। हमारे टाइम हिटलर, नो बड़ी विल लिसन, पापा पापा सुनते थे, लेकिन मम्मी जी बंद, मतलब बंद, मैं तो घर के बाहर, क्या बताऊं। तो आपको ऐसा नहीं है तो थोड़ा सा लेक्चर की तरफ ध्यान। ओके, तो पहले लेते हैं यहाँ पे पीएन जंक्शन डायोड एज नंबर वन, हाफ वेव रेक्टिफायर। तो अभी देखते हैं हाफ वेव रेक्टिफायर कैसे होता है, कैसे दिखता है, कैसे उसका काम चलता है। तो यहाँ पे वी यूज वन पीएन जंक्शन डायोड। तो पहले पहले तो आपको एसी वोल्टेज लेना पड़ेगा, बराबर। और क्या होता है, अपने मोबाइल, अपने कंप्यूटर्स, इसको 230 वोल्ट नहीं लगता है, 10 लगेगा, 5 लगेगा, 20 लगेगा, 30 लगेगा, 50 लगेगा, इससे ज्यादा डीसी वोल्टेज का जरूरत नहीं हो। सो एट फर्स्ट व्हाट एवर वोल्टेज वी आर गेटिंग दैट इज मोर देन व्हाट वी वांट। सो फर्स्ट इट हैज टू बी स्टेप्ड डाउन। तो मेरा अभी सवाल है आपको, ऐसा कौन सा डिवाइस है वो वोल्टेज को स्टेप डाउन करता है? तो आपका आंसर आएगा, सर इट इज ट्रांसफॉर्मर। सो फर्स्ट वी विल स्टार्ट विद द ट्रांसफॉर्मर सेक्शन। सो यहाँ पे ये जो डायग्राम है वेरी इंपॉर्टेंट है, किसी भी बुक में ऐसा नहीं मिलेगा, थोड़ा सा उल्टा सीधा मिलेगा। मैं आपको सजेस्ट करता हूँ यही डायग्राम आप फॉलो करो, देन इट विल बी टू गुड फॉर यू। यहाँ पे क्या लिखने का, 230 वोल्ट, 50 हर्ट्ज एसी, क्या लिखने का, 230 वोल्ट, 50 हर्ट्ज एसी, 220 लिखा तो भी चलता, इधर उधर इक्का दुक्का बोलते हैं, कभी कभी 220 बोलते हैं, एक्चुअली वो उसका आरएमएस वैल्यू वगैरह उसमें थोड़ा सा इधर उधर होता है, लेकिन 230 वोल्ट हम लिख सकते, सब कुछ प्रॉब्लम। आर गेटिंग माय पॉइंट? ओके, तो अभी क्या है, यहाँ पे होता है ऐसा, सिंपल ट्रांसफॉर्मर, और इसको बोलते हैं हम प्राइमरी, इसको बोलते हैं सेकेंडरी, ये आपको भी मालूम है। तो सेकेंडरी में एक डायोड यूज करते हैं, सेकेंडरी में एक डायोड यूज करते हैं, और यहां पे आपका लोड रहता है, लेकिन जनरली आपका जो लोड रहता है वो यहां पे रेजिस्टेंस से दिखाते हैं, तो इसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक की लैंग्वेज में लोड, इसको बोलते हैं आर एल, या आपका डायोड डी, इसको लिखते हैं पी, इसको लिखते हैं एन, इसको लिखते हैं प्राइमरी, इसको लिखते हैं सेकंड। ओके, ये पी फॉर प्राइमरी, ये एस फॉर सेकंड। आर गेटिंग माय पॉइंट? ओके, तो अभी मैंने आपको बताया, तो ये क्या दे देगा, ये दे देगा इसका पॉजिटिव एंड नेगेटिव हाफ साइकिल, और वो अपन को कन्वर्ट करना है। तो एक सेक्शन आएगा, इसको बोलेंगे इनपुट, इसको क्या बोलेंगे, इनपुट, इसको लिखता हूं आईपी, इसको लिखता हूं ओपी, ये बन जाएगा आपका इनपुट, ये बन जाएगा आपका आउटपुट। तो इनपुट में हम क्या देने वाले हैं, इनपुट में हम एसी वेव देने वाले हैं। ओके, इसको थोड़ा सा ठीक से, ठीक है ठीक है, इतना समझ लो, फिर से निकालूंगा, टाइम जाए। तो क्या होता है, नंबर वन, फॉर अ पॉजिटिव हाफ साइकिल, फॉर अ पॉजिटिव हाफ साइकिल क्या होता है, मतलब ये सेक्शन, और पॉजिटिव हाफ साइकिल क्या होता है, डायोड क्या हो जाएगा, डायोड पॉजिटिव में क्या हो जाएगा,
ये पॉजिटिव ये निगेटिव ऐसा हो जाएगा ना बाद में, निगेटिव हाफ सर्कल में ये पॉजिटिव ये निगेटिव, मतलब ये निगेटिव ये पॉजिटिव, तो डायोड गेट्स फॉरवर्ड बायस। सो इट ट्रांसमिट्स द करंट, मतलब अलाउ द करंट टू फ्लो। सो एट द आउटपुट व्हाट हैपेंस, ये जो छोटा छोटा सेक्शन है वो रिफ्लेक्ट कर दे जाता है, तो इसमें करंट मिलता है। सेकेंडली लेकिन फॉर अ नेगेटिव हाफ साइकिल क्या हो जाएगा बेटा, सो फॉर नेगेटिव हाफ साइकिल डायोड, मतलब ये डायोड क्या हो जाएगा, डायोड गेट्स रिवर्स बायस्ड। तो अगर आपका डायोड रिवर्स बायस होता है तो इट डजेंट कंडक्ट्स, आपको बोला है एक बीच में, अगर एक लिमिट के बीच में अगर हम डायोड को ये करेंगे रिवर्स बायस में यूज करेंगे, तो यहाँ पे तो करंट नहीं है ना इस सेक्शन में, देखो एकदम करंट इतना सा है, एकदम कम करंट है, मतलब इट डजेंट कंडक्ट, तो वो कंडक्ट नहीं होता है, तो यहाँ पे ये सेक्शन अधूरा है, ये कुछ भी नहीं होता है। और ऐसे अपन को खाली जो हाफ साइकिल है पॉजिटिव वो ही रिफ्लेक्ट होता है आउटपुट, इसको बोलते हैं पी एन जंक्शन डायोड एज अ हाफ वेव रेक्टिफायर। सो आई होप यू हैव understood that. Let me repeat each and everything. Before that, one second, let me take a small water, okay? As a soup. It's gonna be taken up, pura. More monkey, pura. Problem. So, ye ho gaya. हाफ वेव रेक्टिफायर का मतलब क्या है, रेक्टिफायर मतलब डिवाइस विच कन्वर्ट्स एसी टू एसी टू डीसी बराबर। सो हाफ वेव रेक्टिफायर में क्या होता है, ईच हाफ साइकिल पहले इट इज पॉजिटिव और नेगेटिव, कैसे भी आपको जो चाहिए वो यहाँ पर मैंने आपको पॉजिटिव करके दिया, सो ईच हाफ साइकिल विल बी गेट रेक्टिफाइड रिफ्लेक्टेड एट द आउटपुट। और ये इतना फ्लक्चुएट ज्यादा ये होता है कि आपको ऐसा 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 पूरा, मतलब ये mostly अभी convert हो गया है DC, it has been already mostly converted into the DC, some part is remaining, what to do for that, that we will see after that. Are you getting my point? So what to do that, what to do for that, so first we will take a 230 volt 50 hertz AC supply, then we'll connect it to the transformer, so this is the transformer section, this is the primary, this is the secondary, okay, now what? To the secondary, we will connect one diode, P terminal to this. अगर उल्टा लगा है, तो ये उल्टा मिल जाएगा, negative half cycle आपको मिल जाएगा। तो in each half cycle, diode will show different characteristic. How? In the positive half cycle, ये P will be positive, N will be negative. बराबर ना? Positive half cycle में क्या हो जाएगा आपका? P connect हो जाएगा. P to positive, N to negative. मतलब इसका क्या हो जाएगा? Forward biased. So diode will get forward bias for the positive half cycle. अगर diode forward bias हो जाए, so it transmits the current. मतलब it conducts. Diode conducts. That's why whatever is this half cycle, it gets reflected over here. Here. This half cycle. But on the other hand, for the negative half cycle, if you go for the negative half cycle, then what happens? P is now connected to negative. ये fluctuate होते रहेगा. एक बार ये positive रहेगा, negative. एक बार ये negative रहेगा, ये positive रहेगा. ये ध्यान रखो. तो negative half cycle में P will be to negative, N will be connected to the positive. Automatically कुछ करने का जरूरत नहीं है, क्योंकि वो AC वो fluctuate हो जाएगा. अपन को कुछ change करने का जरूरत नहीं है.
डायोड तो वहां पे ऑलरेडी मैंने फिट कर दिया, तो उसको उसके लिए वो ऑटोमेटिकली हो जाएगा. सो फॉर द नेगेटिव हाफ साइकिल पी इज कनेक्टेड टू द नेगेटिव टर्मिनल, एन इज टू पॉजिटिव टर्मिनल, इसको बोलेंगे हम रिवर्स बायस. तो डायोड देखो यहाँ पे कैसा हमने एकदम यूज करके लिया है, ब्यूटिफुली यूज्ड द कैरेक्टरिस्टिक फॉर द पीएन जंक्शन डायोड. यहाँ पे डायोड गेट्स रिवर्स बायस सो इट डजंट कंडक्ट. अगर डायोड कंडक्ट नहीं करे तो यहाँ पे ये पोर्शन फ्लैट रहता है, इट विल नॉट रिफ्लेक्ट द नेगेटिव हाफ साइकिल. तो मेरा आधा काम इसमें पूरा हो गया. यहाँ पे दोनों भी मिल रहा था पॉजिटिव और नेगेटिव, मैंने क्या किया, आई हैव जस्ट फिल्टर्ड आउट एवरीथिंग व्हिच इज नेगेटिव, आई हैव जस्ट फिल्टर्ड आउट एवरीथिंग व्हिच इज नेगेटिव को सबको मैंने फिल्टर आउट. लेकिन ऐसा पता चलता है कि ये करने के बाद भी मेरा जो आउटपुट है वो कैसे तो ऐसे दिखता है या ऐसे दिख रहा है. क्या हम इसको पूरा डीसी बोल सकते हैं? आर वी एबल टू कॉल इट एज प्योर डीसी? नहीं. अगर मेरे को प्योर डीसी चाहिए तो मेरे को ऐसे एक फ्लैट दिखना चाहिए, ऐसा फ्लैट होना चाहिए. तो क्या हम इसका ये थोड़ा सा ये है, क्योंकि ये थोड़ा ऐसे दिख रहा है ना, ऐसे ऐसे दिख रहा है थोड़ा सा, देखो ना यहाँ पे ऐसा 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 दिख रहा है. तो ये पूरा प्योर डीसी नहीं है, फ्लक्चुएटिंग डीसी. तो इसको बोलते हैं फ्लक्चुएटिंग डीसी. एसी नहीं है लेकिन डीसी भी नहीं है. बाकी मैं बोल रहा हूं अलग अलग में ऐसा बोल रहा हूं कि इट इज डीसी बट इट इज नॉट टोटल डीसी. तो उसको नाम कैसे देंगे? एसी तो नहीं है लेकिन पूरा डीसी भी नहीं है. अगर पूरा डीसी नहीं है तो क्या है वो? व्हाट इज दैट? सो इट इज फ्लक्चुएटिंग. ये डीसी तो है, ऐसा है थोड़ा सा फ्लक्चुएट हो रहा है. इट इज डीसी, वी आर नोइंग दैट, बट इट इज जस्ट स्टिल इट इज गेटिंग फ्लक्चुएटेड. एज इट इज गेटिंग फ्लक्चुएटेड दैट्स व्हाई वी आर कॉलिंग इट एज अ फ्लक्चुएटिंग डीसी. तो ये नहीं चाहिए अपने को. अपने को तो क्या बोला है? अपन को बोला है कि अपन को फ्लक्चुएटिंग वी डोंट वांट, वी वांट परफेक्ट डीसी. तो इसके लिए एक स्टेप आगे जाके हम यूज करते हैं दूसरा वाला रेक्टिफायर, दैट इज कॉल्ड एज द फुल वेव रेक्टिफायर. तो आई विल सजेस्ट यू टू गो बैक एंड नोट डाउन द पॉइंट्स इफ यू हैव, इफ यू आर नॉट ऑलरेडी नोटेड डाउन. इफ यू आर ऑलरेडी नोटेड डाउन देयर इज नो प्रॉब्लम. सो गो बैक, नोट डाउन द पॉइंट्स. पॉइंट्स नोट डाउन करने के बाद फिर से आके हम सीखने जाएंगे आपका फुल वेव रेक्टिफायर. तो आज के लेक्चर के लिए अपना फुल वेव रेक्टिफायर मेरे को लगता है कंप्लीट हो जाएगा. उसमें इतना कुछ ज्यादा रॉकेट साइंस नहीं है, लेकिन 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 इतना भी इजी भी नहीं है. सो डोंट अंडर एस्टिमेट फुल वेव रेक्टिफायर. एग्जाम में बहुत रुलाएगा, नहीं एग्जाम में एंटर में डायग्राम ही याद नहीं आता, क्या होता आपको? हालांकि मैं इतना साल से पढ़ा रहा हूं तो इसलिए मेरे को ये डायग्राम्स वगैरह, फिर भी मैं कभी कभी कुछ कुछ डायग्राम है वो क्रिटिकल होते हैं, मैं देख के निकालता हूँ ना. क्यों निकालता हूँ? अरे वो ऐसे ही है, थोड़ा सा अपन को फिर से पढ़ना पड़ता है, फिर से उसका प्रैक्टिस करना. तभी ये रेक्टिफायर वगैरह क्या होता है, बहुत टाइम एग्जाम में आते हैं. तो एक साल में मेरे को लगता है मैं 50 बार ये डायग्राम हर बच्चे को एक एक को दिखाता हूँ. तो मेरा तो 50-100 बार होता है. अभी दक्ष ने पूछा मेरे को, सर ये डायग्राम बताओ मेरे को फिर से, वो आएगा वो बोलो सर उसको बताए मेरे को बताओ. सबको लगता है ना, क्या होता है, मैं कोई ऐसा मतलब कोई संत महात्मा नहीं, लेकिन आई एम नॉट अ गॉड. बट क्या होता है, मेरे हाथ से कुछ आपके नोटबुक में लिखा जाए, हमारे दिनों में बोलते थे अभी क्या होता है मेरे को मालूम नहीं, लेकिन टीचर कोई एक चीज अपने हाथ से रेड पेन से वो ओके कुछ थोड़ा सा प्रॉब्लम था, लेट मी चेक. तो अगर कुछ टीचर वगैरह हमको दे देंगे ऐसा कोई
अपने को भी वो चीज, हाँ हम ध्यान से रखते हैं। मैं जब एमएससी में था तो हमें सर, मैं ज्यादा आपका टाइम नहीं दे रहा हूँ, एक डॉक्टर महेश बेड़ेकर, बेड़ेकर BELKA, नाउ ही इज अ जूनियर मोस्ट साइंटिस्ट इन इंडिया, मेरे टीचर, मेरे प्रोफेसर। ये जो मैंने आपको साइक्लोट्रॉन वगैरह पढ़ाया है ना, उसका उन्होंने यूज किया था अपने रिसर्च, बहुत सारी चीजें होती है। तो हम अभी भी उनका सम्मान करते हैं, कभी भी दिखे तो पैच, वो नहीं बोलते हमको पैच भी, लेकिन वो पर्सन, ही इज द पर्सन, ही हैज मेड अस। ये जो खड़ा रह पा रहा हूँ आपके सामने, उनकी देन है, उन्होंने सिखाया है ये क्या होता है, एक एक चीज हमको ये सिखाया है। ये 12th में होता है, हमने कुछ पढ़ाई नहीं किया था 12th में, एग्जाम के लिए ऐसा रटा था। हमारे टाइम इतना टीचर बोलते नहीं थे, ये करो ये करो, इतना नहीं था, कैजुअल मतलब वो रेगुलर था। तो उस टाइम सर ने हमको फिर से वो अपने हाथ से, कभी BSc में, मतलब उस टाइम बोल सकते थे वो, अरे अभी आपने ये पढ़ा है, अपने हाथ से नोटबुक में निकाल के दिया, ये ऐसे करो। अभी अभी तक वो नोटबुक मैंने रखा था, ऐसा प्यार होता है। तो बोलने का नजरिया ऐसा, हमारी तो प्रैक्टिस होती रही, आपका होना इम्पोर्टेंट। मैं बातें भी कर ली, अभी थोड़ा काम की बात करते हैं, है ना? ठीक, अभी जाते हैं फुल वेवर रेक्टिफायर के। क्या बेटा, मैं आपसे कनेक्ट रहना चाहता हूँ, इसलिए बीच में बात, आपको अगर अच्छा नहीं लग रहा है तो आप बोल सकते हैं, ऐसा कुछ, सॉरी फॉर दैट। लेकिन मेरे को लगता है आपसे कनेक्ट रहना इम्पोर्टेंट, आपसे जितना मैं बात करते रहूंगा तो मेरे को लगता है मेरे सामने, नहीं तो क्या है बेटा, कितने साल 6 महीने से ऐसे ही पढ़ा। मेरे मेरा भी थोड़ा सा ये होता है बीच बीच में, आई मिस यू एवरी एवरी वन अलॉट। तो मैं क्या करता हूँ, ऐसा सोचता हूँ मेरे सामने है सब, सब है मेरे सामने, यहाँ पे अद्वितीय विकी है, यहाँ पे सविता है, यहाँ पे दक्ष है, ओम है, अपना मुजम्मिल, सब सब कितने नाम, संग्राम है अपना, हर्ष है, हर्ष दोनों भी हर्ष है अपना, सनी है उधर पीछे उधर बैठा हुआ, यहाँ पे यजगा के कितने नाम लोग सापते हैं, है ना, सुमेध है अपना, सुमेध, आर यू देयर, दिख रहे ना? ठीक है चलो, फुल व्यू एक्टिव है। तो फुल व्यू में क्या होता है बेटा, पहले तो डायग्राम वैसे ही निकाल, तो चलो वैसे ही डायग्राम निकालते हैं। इसको क्या बोलने का, 230 वोल्ट, 50 हर्ट्स, ए सी बन गया, ऐसे ही इसको प्राइमरी को निकालो, ऐसा ये बन गया मेरा प्राइमरी, एकदम सिंपल डायग्राम है। बाद में इधर ऐसा निकालो, ये जो कोर वगैरह यूज करते हैं ना उसके लिए सिंबल होते हैं, बाकी कुछ नहीं होता। ये क्या है कैसा है, ज्यादा इसके जगह में मत पड़ो। यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे हम यूज करते हैं दो डायोड बैक टू बैक, सो वी यूज टू डायोड्स बैक टू बैक, ऐसे इसको बोलते हैं डायोड वन, ये आता है D1, इसको बोलते हैं डायोड टू, डी क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं डायोड वन D1, इसको बोलते हैं डायोड टू D2। तो आप पूछोगे सर दो क्यों होते हैं, रुको जरा रुको, सब बताते हैं ये दो डायोड क्यों होते हैं, ये क्या होता है, कैसे होता है, सब बताएंगे। और इतना इंटरेस्टिंगली पढ़ा रहा हूँ, इतना अच्छा अच्छा डायग्राम निकाल रहा हूँ जैसा मेरे को आता है, आपसे ये एक्सपेक्टेशन है कि आपको भी एग्जाम में ऐसी इतनी सुंदर अच्छी डायग्राम बनानी है, सो दैट प्रॉमिस आई वांट फ्रॉम यू, समझ गए? तो ये बन गया ट्रांसफार्मर। अब क्या होता है, नाउ व्हाट हैपेंस, यहाँ पे एक टैप निकालते हैं, उसको बोलते हैं सेंटर टैप, और उसको यहां से विदाउट कनेक्टिंग ऐसा निकालते हैं, समझ गए? और ये जो दो डायोड है, ये जो दो डायोड, इनको एक साथ लेके ऐसा लेते हैं, और यहां पे जोड़ते हैं हम लोड रेजिस्टेंस, इसको बोलते हैं लोड। लोड मतलब जहां पे आपका मोबाइल चार्जर, आपका जो कुछ अप्लायंस आपको कनेक्ट करना है उसको बोलते हैं लोड। तो लोड का मतलब क्या है, एनी अप्लायंस कनेक्टेड एट द आउटपुट ऑफ असेंबली,
ये इंजीनियरिंग का नॉलेज है सब, ये टर्मिनोलॉजीज यहाँ पे यूज नहीं करते हैं, लोड वगैरह डायरेक्टली यूज करते हैं, इंजीनियरिंग में इसका यूज होता है। बहुत चीजें हम लोग को भी मालूम है, मैं इंजीनियर नहीं हूँ, मैं खाली एमएससी आदमी हूँ, लेकिन मेरे को भी मालूम है बहुत सारी चीजें। तो ये लोड होता है, क्योंकि मैंने जो किया है ना एमएससी ऐसे इंस्टीट्यूट से किया है, वहां पे हमको जिंदगी जीने के लिए सिखाया, खाली है एजुकेशन यूनिवर्सिटी एग्जाम। जब मैं एमएससी में था तब भी हम छोटे छोटे बच्चों को भी सिखाते थे, हमारे प्रोजेक्ट्स वगैरह होते थे, वो बोलते थे आप ये ऐसे काम करते हो, इंडस्ट्री में भी छोटे छोटे प्रोजेक्ट करते थे। हमने ऑटोमेटिक सोलर पैनल का ये किया था प्रोजेक्ट, कभी बताऊंगा, यूजिंग माइक्रो कंट्रोलर। तो मेरा फिजिक्स है लेकिन मेरा इलेक्ट्रॉनिक्स, तो मेरे से दूर रहो, टेक्नो से भी आदमी हो। आई डू हैव माई ओन वेब, टू वेब नाम आपको भी मालूम है। आई डू अंडरस्टैंड द कोडिंग ऑल्सो, सो ये इंटरेस्ट है। तो ये क्यों है, ऐसे ऐसी चीजें सीख के आए। तो इतना क्या है इसमें, देखो लॉजिक कितना यूज किया है। देखो मेरे को क्या अपना पब्लिसिटी नहीं करना है, ऐसा ऐसा आज थोड़ा सा मूड बन गया बोलने का, इसलिए बोल रहा हूँ। तो ये दो डायोड होते हैं, छोड़ो उसको भी, जो सफर ये D1 D2। तो इसमें क्या होते हैं डायोड्स, आपको अगर चाहिए तो आप डायरेक्टली मेरे को फॉलो कर सकते हैं। डायोड्स D1 and D2 आर कनेक्टेड बैक टू बैक, इसको बोलते हैं बैक टू बैक। बैक टू बैक मतलब क्या है, एक इधर रखा एक इधर, पोलैरिटी से मतलब, पोलैरिटी मतलब जैसा यहाँ पे पीएन यहाँ पे भी पीएन। ओके नंबर वन यहाँ पे निकाल के रखते हैं, क्या होता है एक्चुअल असल में क्या होता है उसको भी निकाल के रखते हैं। ओके अरे यार कैसा, तो इसको क्या बोलेंगे हम, इनपुट ये आउटपुट, ये वोल्टेज है वीवी करेंगे इसको। सो नंबर वन ड्यूरिंग पॉजिटिव हाफ साइकिल, ड्यूरिंग पॉजिटिव हाफ साइकिल क्या हो जाएगा, ड्यूरिंग पॉजिटिव हाफ साइकिल, ये मैं लेक्चर पूरा करूंगा, शायद 2-3 मिनट ज्यादा लगे, मेरे को उसका कुछ परवाह नहीं, पूरा करूंगा। पॉजिटिव हाफ साइकिल क्या होता है, D1 गेट्स फॉरवर्ड बायस एंड D2 गेट्स रिवर्स बायस। यहाँ पे ये पॉजिटिव रहेगा ये निगेटिव, तो P2 पॉजिटिव, तो D1 के लिए P पॉजिटिव एंड निगेटिव, D1 फॉरवर्ड, D2 के लिए P निगेटिव एंड पॉजिटिव। तो अभी क्या करेगा, इस सेक्शन में D1 अपना काम चालू करेगा, और क्या करेगा वो जो इसका ये जो हाफ साइकिल है ये, इसको वो रिफ्लेक्ट करेगा, मतलब आउटपुट में ये ऐसा दे देगा। ये हो गया ड्यू टू D1। अभी नेक्स्ट में क्या करेंगे बेटा, सेकंड ड्यूरिंग निगेटिव हाफ साइकिल, निगेटिव में इंटरेस्टिंग चीज होगी, अभी कौन कंडक्ट हो जाएगा, हाँ अभी ड्यूरिंग निगेटिव हाफ साइकिल क्या हो जाएगा बेटा, तो निगेटिव हाफ साइकिल में लेकिन मार्क कहाँ चला गया, वेयर इज माय अनदर मार्कर, ओ D1 क्या होता है रिवर्स बायस, और D2 क्या होता है फॉरवर्ड बायस, D1 होता है रिवर्स बायस, D2 फॉरवर्ड। अभी क्या होता है D1 ये रिवर्स होता है, D2 फॉरवर्ड बायस होता है, मतलब D2 यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये पॉजिटिव, तो D2 P2 पॉजिटिव N2 नेगेटिव, तो वो जो वेव मिलेगा उसको उधर दे देगा, लेकिन वो ऑलरेडी नीचे जोड़ा है तो वो नेगेटिव मतलब ऐसे रिफ्लेक्ट नहीं करेगा, उसके लिए वो पॉजिटिव रहेगा, उसके लिए वो पॉजिटिव रहेगा, वो रिफ्लेक्ट करते समय ऐसा ही रिफ्लेक्ट करेगा इसको। तो ईच पॉजिटिव एंड निगेटिव हाफ साइकिल दे आर गेटिंग रिफ्लेक्टेड लाइक दिस,
तो अभी क्या होता है, जो मैंने पहले आपको पढ़ाया था उसमें हम ऐसे देखते थे ऐसे, तो ये था थोड़ा मोर फ्लक्चुएटिंग डीसी। अभी क्या हो गया, अभी ऐसा नहीं, अभी ऐसे ऐसे हो गया, तो इसका फ्लक्चुएशन कम हो गया। यहाँ पे फ्लक्चुएशन ज्यादा दिख रहा है, लेकिन एक्चुअली असल में इसका ऊपर का पार्ट ले लो तो ये पूरा फ्लैट ही दिख रहा है, ऐसा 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 होके। जितना वो ज्यादा ज्यादा ऐसा करेगा वो कंसिस्टेंटली फ्लैट चलेगा। इसको बोलते हैं फुल वेव रेक्टिफिकेशन। तो फिर से बता देता हूँ क्या करते हैं। फॉर द फुल वेव रेक्टिफायर बोथ पॉजिटिव एंड नेगेटिव हाफ साइकिल आर गेट रिफ्लेक्टेड एट द आउटपुट। वी यूज टू डायोड्स, वी यूज सेंटर टैप ऑल्सो, 230 वोल्ट 50 हर्ट्ज एसी डायोड डी1 एंड डी2 एंड देन लोड। द डायग्राम इज दिस। डायग्राम को निकाल के लो, अच्छी तरह से दिख रहा है मेरे ख्याल से, अच्छा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो डायोड्स डी1 एंड डी2 आर कनेक्टेड बैक टू बैक। इतना भी एग्जाम में लिखोगे तो बहुत बहुत मोर देन सफिशिएंट। ड्यूरिंग पॉजिटिव हाफ साइकिल क्या होता है, डी1 गेट्स फॉरवर्ड बायस एंड डी2 गेट्स रिवर्स बायस। रिवर्स का मतलब ही नहीं, तो डी1 क्या करता है अपना जो हाफ साइकिल है वो डायरेक्टली रिफ्लेक्ट। ड्यूरिंग नेगेटिव हाफ साइकिल नाउ डी1 गेट रिवर्स बायस बट डी2 गेट फॉरवर्ड बायस, तो वो अपना हाफ साइकिल वहां पे रिफ्लेक्ट करता है, लेकिन वो नीचे जोड़ा है तो यहां से वो जाएगा वो, लाइक दैट इट इज। तो वहां के लिए वो निगेटिव का निगेटिव तो वो पॉजिटिव, वो ऐसा पकड़ लेगा क्योंकि यहाँ पे ये पॉजिटिव यहाँ पे निगेटिव, तो वो पोलैरिटी भी चेंज हो जाएगा उधर उसके लिए, तो ये बन जाएगा निगेटिव, ये बन जाएगा पॉजिटिव, पॉजिटिव टू निगेटिव। तो रेजिस्टेंस के लिए तो पहले तो पॉजिटिव टू निगेटिव था, तो वहां पे लोड के लिए तो वोल्टेज जाएगा बराबर प्लस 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 ही होते हैं जाए। एंड इन दिस वे वी कैन रेक्टिफाई द गिवन एसी वोल्टेज टू डीसी वोल्टेज। सो आई होप यू हैव एंजॉयड द सेशन। थैंक्स अ लॉट फॉर वाचिंग द लेक्चर। दिस इज इलेक्ट्रॉनिक पार्ट, सो आई विल सजेस्ट यू टू प्रैक्टिस इट वेरी वेल ऑन पेपर एंड इट इज वेरी इंटरेस्टिंग। सो आई होप you will enjoy further also and you will practice well. Tomorrow I will come with next diode, another diode, special function PN junction diode. What it is? Special function PN junction diode. उसको बोलते हैं हम Zener diode. क्या बोलते हैं? Zener. Zener diode. So हम उसका functioning देखेंगे. Zener breakdown क्या होता है? और वो reverse bias में use करें. Forward में use ही. ऐसा वो डायोड जीनर डायोड होता है। जीनर डायोड ऑलवेज यूज्ड इन द रिवर्स बायस मोड। उनमें दो ब्रेकडाउन होते हैं, जीनर ब्रेकडाउन एवलेंस ब्रेकडाउन, वो भी पढ़ेंगे। उसके बाद में जीनर डायोड एज वोल्टेज रेगुलेटर, मतलब ये अभी हमने पढ़ा है ना, ये थोड़ा फ्लक्चुएटिंग रहता है ना, तो जीनर डायोड क्या करते हैं उसी फ्लक्चुएटिंग डीसी को एक फ्लैट डीसी में कन्वर्ट करने का काम करते हैं, और ये काम को बोलते हैं वोल्टेज रेगुलेशन। क्या बोलते हैं हम, व्हाट वी कॉल्ड एज वोल्टेज रेगुलेशन। एंड दैट वोल्टेज रेगुलेशन हाउ इट इज डन दैट वी विल सी टुमारो। सो उसमें भी होता है थोड़ी सी चीजें, कल बात करके ज्यादा अपना टाइम नहीं लेते हैं। सो व्हाट इज दैट, व्हाट इज जीनर डायोड, एवरीथिंग वी विल डन टुमारो। आफ्टर दैट वी विल गो फॉर सम पार्ट ऑफ द ट्रांजिस्टर, पीएनपी ट्रांजिस्टर एंड एनपीएन ट्रांजिस्टर, वो देखेंगे। उसके बाद अपना टॉपिक खत्म हो गया। आई गेट माय पॉइंट। वी विल हैव सम प्रैक्टिस आल्सो, सम प्रॉब्लम सॉल्विंग आल्सो, एंड देन वी विल गो फॉर द नेक्स्ट सेशन दैट विल बी योर रिवीजन सेशन। सो आई होप यू विल कोऑपरेट वेल, व्हाटएवर फ्रॉम होम और व्हाटएवर गूगल मीट्स आल्सो। टिल दैट stay home, stay safe, and stay tuned with physics. Thank you. Thanks a lot. Bye-bye. God bless you.